स्वागत है आपका लोनावला में, जहां प्रकृति और इतिहास दोनों का संगम है। यहाँ देखिए शान से खड़े लोनावला और विसापुर किले, प्राचीन कार्ला और भाजा गुफाएं और आस्था से जुड़ा एकवीरा देवी मंदिर। बरसात में लहराते कुने झरने और भुशी डैम यहाँ की जान है। परिवार और दोस्तों के साथ मजा लेना हो तो जाइए इमेजिका थीम पार्क और वैक्स म्यूजियम। लोनावला सच में है एक परफेक्ट वीकेंड डेस्टिनेशन, रोमांच भी और सुकून भी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।